अब हम पहुंचे हैं रूबर्स बटरफ्लाई फार्म में। ये अब हम बटरफ्लाई अंदर फार्म जाके के अंदर देखते जा हैं रहे हैं। क्या और क्या अभी है सबसे पहले जो इन्होंने यहाँ बनाया हुआ है आगे। वो है गिफ्ट शॉप। तो ये आपको सारी गिफ्ट शॉप अंदर से दिखाते हैं। तो साथ कैफ़े शैफ़े बनाया हुआ है, काउंटर शाउंटर खाने पीने के लिए। कोई आप पीना पिलाना हो, कुछ अब दिल हो तो आप खा पी भी सकते हैं, पी पिला भी सकते हैं। और ये अंदर शॉपिंग है जी। आपने कोई गिफ्ट परचेज़ करने हुए सारे हर चीज़ बटरफ्लाई के मुतल्लिक़ ही है तकरीबन। यहाँ पे सारे कैप्स हैं, शर्ट्स हैं, बटरफ्लाईज बनी हुई हैं, की रिंग्स हैं, मतलब हर किस्म की जो डेकोरेशन बनी हुई है वो सारी तकरीबन बटरफ्लाई के मुतल्लिक़ ही है। तो काफ़ी खूबसूरत स्टोर बनाया हुआ है इन्होंने। तो ये देखें कैसे ये बटरफ्लाई की चीज़ें पड़ी ऐसे नज़र आ रही हैं। ये पिक्चर्स फ्रेम भी बने हुए हैं बटरफ्लाई के, और ये भी चीज़ें हैं। अब हम बाहर आ रहे हैं। जो नेचर्स को लोग पसंद करते हैं उनके लिए बहुत ही खूबसूरत है। और ये मज़े का है कि ये कवर्ड फार्म है और ऊपर जाली लगी हुई है, तो बटरफ्लाई बाहर नहीं जा सकती। तो इसके अंदर ही जो है वो रहती हैं, तो उड़ती हैं। और इधर उधर और सब्ज़ा बहुत ट्रीज़ मुख्तलिफ़ किस्म के लगाए हुए हैं इन्होंने। ये देखें पानी कितना अच्छा नज़र आ रहा है, अंदर फ़िश भी नज़र आ रही हैं, घूम रही हैं। और ये बटरफ्लाई के लिए इन्होंने चीज़ें रखी हुई हैं ताकि वो आएँ। तो ये देखिए बटरफ्लाई भी इसमें बैठी हुई भी हैं दो। तो ये माल्टे भी रखे हुए हैं, केले भी काट के रखे हुए हैं कि मीठे पे आते हैं वो बटरफ्लाइज, तो लोग देख लेते हैं। तो वैसे भी फिर उड़ रही थी काफ़ी, दाएं बाएं हर तरफ जो है वो काफ़ी मतलब बटरफ्लाई। क्योंकि कैमरा जो है वो सारी कैच तो नहीं कर सकता, लेकिन कुछ कुछ आपको शायद नज़र आ जाएंगी बटरफ्लाई। हाँ, तो उन्होंने ये देखे ना माल्टे शाल्टे दरख्तों पे भी साथ लटका के रखे हुए हैं ताकि बाहर घूमती फिरती रहे वो बटरफ्लाई। ये तो कोई परिंदा है इनका। ये बटरफ्लाई बहुत बड़ी साइज़ की थी। तो ये ऊपर उड़ रही हैं, देखें कैसे बड़े खूबसूरत कलर्स थे, बहुत ही वंडरफुल थी जी। ये छोटा सा एक अंदर ब्रिज सा बनाया हुआ है, लकड़ का बनाया हुआ है, दोनों साइडों में थोड़ा सा पानी, और पानी भी साफ़ है बिल्कुल, हर चीज़ अंदर से क्लियर नज़र आ रही है। तो ये तकरीबन सारी देखें बहुत ही सब्ज़ और बहुत ही खूबसूरत है। तो छोटा सा लेकिन बहुत ही मज़ेदार था जी। आप लोग भी इंजॉय कर रहे होंगे। ये पिंजरा है, इसके अंदर जो है वो ये सारी बटरफ्लाइज इन्होंने बंद की हुई हैं। यहाँ कोई इनकी फार्मिंग का सिलसिला करते हैं, अंदर इन्होंने ये बनाए हुए इनके घोंसले भी। तो ये अब घूम सारे लोग भी सैर कर रहे हैं, साथ साथ बना रहे हैं। देखें बटरफ्लाइज उड़ रही हैं, बहुत ही खूबसूरत सी हैं। यहाँ तो बड़ी बड़ी नज़र आ रही हैं, आपको नज़र आ रही होंगी। तो इनके नेट्स भी बने हुए हैं साथ कहीं कहीं। ये देखें बड़ी खूबसूरत कलर हैं, बहुत ही खूबसूरत। एंजॉय करें आए। Stick the antennas out, it's gonna literally look like when a snake hisses. Yeah. Oh, see, grab it over here. Kind of looks like poop. Wow. Yeah. And with the swallowtail butterfly, they are going to be recognizable by their primary color, which is going to be black. And they're going to have a more vibrant color. This very cute guy. Yeah. You can see that it does have two sets of antennas. The longer one is going to be the head, the shorter one, its tail. That is to confuse predators. Because normally they will go head on at their prey, but because there's two sets of antennas, they're going to get confused. It's not going to know which one's the head, which one's the tail. And so,
No, making it look like तो jewelry. बटरफ्लाई फार्म से हम निकल के ईगल बीच की तरफ जा रहे हैं। ये एक सर्कल है और यहाँ पे टर्टल्स देखें कैसा खूबसूरत बना हुआ है। और अब हम जा रहे हैं ईगल बीच की तरफ, तो आगे आप देखिए। अब हम पहुँचे हैं वापस इधर ईगल बीच दिन के वक्त अरूबा का सेकंड मोस्ट पॉपुलर बीच ईगल बीच। वो दूर तक जा रहे हैं सारे बंदे अंदर। ये इनके पास एक फेमस है डिवी ट्री और एक फफोटी ट्री, इनकी फेमस ट्रीज हैं। ये आई बिलीव है डिवी ट्री, आगे फफोटी है, वहाँ मैं जाता हूँ, लेकिन अभी के लिए ये डिवी ट्री नजर आ रही है। पानी के साथ, पानी नीचे से बहुत प्यारा नज़र आता है, सैंड के अंदर से जा रही है, प्यारी सी ट्री है। इनकी अरूबा की नेचुरल ट्री है, यहाँ ही मिलती हैं बीच के अंदर। ये हम वापस पाम बीच पे हैं, जेट स्की करने वाले हैं डेल्फी वाटर स्पोर्ट्स पे। बहुत शिपें आज खड़ी हुई हैं स्विमिंग एरिया के बाहर बहुत शिपें। सारा दिन घूमने के बाद थोड़ा सा नाइट फन एंजॉय करें। म्यूज़िक माउंट करती है क्योंकि कॉपीराइट्स है, एंजॉय करें। ये है पाम बीच। सुबह बंदे बहुत कम आए हैं, 9 बजे सुबह। हम जा रहे हैं छोटी बोट पे पहले और फिर आगे जाएंगे बड़ी बोट के ऊपर। आज स्नॉर्कलिंग करने हैं। जी अब हम बोट पे एंजॉय कर रहे हैं। सीलिंग बोट है ज़रा, तो काफ़ी लोग थे इस बोट पे। वो अपने मज़े ले रहे थे, हम अपने एंजॉय कर रहे थे और मौसम भी मज़ेदार था। तो टेम्परेचर क्योंकि बहुत अच्छा था, तो गोरे तो अपने नेचुरल ड्रेस में थे जो एंजॉय करते हैं वो समर में, उस ड्रेस में, और हम अपने फुल ड्रेस में थे। यहाँ से अरूबा भी नज़र आ रहा है वो सामने सारा। तो म्यूज़िक था बोर्ड पे, इसलिए म्यूट कर दिया सारा म्यूज़िक, वो कॉपीराइट्स का मसला होता है। तो इसलिए फिर आप बस ज़रा एंजॉय करते जाएं, देखते जाएं कैसा आपको फील हो रहा है। हमारे साथ साथ आप लोग भी एंजॉय करें। और तकरीबन अब हम इसी बोर्ड पे काफ़ी देर है, कुछ 2-4 मिनट। ये बैठे हैं नेट पे। ये सब सारे स्नॉर्कलिंग करने हैं। ये अभी मैं स्नॉर्कलिंग कर गया हूँ। ये समुद्र के दरमियान में बोटें खड़ी हैं और यहाँ हमने स्नॉर्कलिंग की है। मेरे कैमरे में बना नहीं सका, लेकिन ये पानी के नीचे एक शिप रखा है, SS एंटिला, पुरानी वर्ल्ड वॉर 2 की शिप रखा है। और वो मैंने जाके देखी है। नीचे टर्टल भी था, टर्टल भी देखा है, फिश भी थी, उनके साथ स्विम किया है। यहाँ लाइफ वेस्ट देते हैं, गॉगल देते हैं, हर कुछ।
आप लोगों को भी मज़ा आ रहा होगा, एंजॉय कर रहे होंगे सारी बोट्स की राइड। और ये अब तकरीबन थोड़ा सा ही टाइम है, थोड़ा सा और एंजॉय करेंगे, पानी में जंपिंग करेंगे और उसके बाद फिर वापसी का सफ़र शुरू हो जाएगा। तो यहाँ इन्होंने बोट खड़ी की हुई है, सेलिंग नीचे की हुई है। थोड़ा सा जो पानी में जाना चाहते हैं वो जा सकते हैं पानी में और एंजॉय कर सकते हैं। ये खाने पीने का भी सामान कुछ रखा हुआ है इन्होंने। तो यहाँ से फिर अब हम जंपिंग करेंगे थोड़ा सा पानी में, उसके बाद फिर आपको दिखाएंगे ये लोग एंजॉय कर रहे हैं बोट पे, और फिर वापसी शुरू हो जाएगी और इस वीडियो का एंड भी तकरीबन हो जाएगा। तो आए चलते हैं पानी में। Okay, make some of it. There you go, bro. हाँ जी, अब जो है वो सारों ने नहा शा लिया है, यहाँ पे स्विमिंग कर ली है और अब इसको सेलिंग अगेन करेंगे और सेलिंग करते हुए फिर वापस जहाँ से चले थे वहाँ पे हमें उतारेंगे। तो ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको। आप अरूबा तो आलमोस्ट आपको ज़बानी याद हो जाना चाहिए, इतना हमने आपको अरूबा दिखा दिया है कि बिल्कुल तफसीली जितना वो है। देखें लोग एंजॉय कर रहे हैं अपने बोट पे जाते हुए, खुशी खुशी जा रहे हैं सारे वापस पे जाते हुए। तो होप आप लोगों ने भी खूब एंजॉय किया होगा। अल्लाह हाफिज़, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।